सर आए हैं लैपटॉप के लिए। सर का जो ये लैपटॉप है i5 का लेटेस्ट वर्जन है लगभग, लेकिन लेटेस्ट बोले तो 11 जनरेशन है और 5 साल पुराना मॉडल है। लैपटॉप में इशू ये आ रहा था कि लैपटॉप का बैटरी बैकअप बिल्कुल ज़ीरो था। तो सर आए अभी मेरे पास लगभग 15 मिनट पहले, तो लैपटॉप की बैटरी चेंज करी है मैंने, HP की ओरिजिनल बैटरी डाली है और प्राइस केवल वैसे 3000 रुपये का है। मैंने 2300 रुपये बताया था, सर बोले कुछ इसमें गुंजाइश हो जाएगी। तो सर को इंक्लूडिंग इसके अंदर जो लेबर कॉस्ट है मैंने 2200 रुपये के अंदर बैटरी दी है। बैटरी की 6 मंथ वारंटी है। और सर कितने टाइम से आ रहे हैं सर मेरे पास आप? पिछले 5 साल से पिछले 5 साल से आ रहे हैं। तो कैसा रहा प्राइस मेरा सर? बहुत अच्छा प्राइस। अच्छा, रीजनेबल रेट है, सब कुछ ठीक है। चलिए, मेरा एड्रेस है शॉप नंबर 5 शेर सिंह पैलेस नियर चौधरी मोड़ गाजीपुर। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।